तो दोस्तों देखो मेरा जू ट्रैक देखो, वाह कितना प्यारा जू ट्रैक है ना मेरा। देखो अंदर में क्या है, शेरनी है देखो, और एक कैद हरिन, और हरिन को कैद करके रखा है। चलो दोस्तों देखो, ये देखो मेरा एरोप्लेन जा रहा है। चलो देखो मेरा एरोप्लेन उड़ने का बगैर नीचे से जा रहा है देखो, और यहाँ रोक दिया। और चलो ये देखो स्पाइडरमैन, और देखो कितना प्यारा रेड कलर एलिफेंट। देखो गाइस ये देखो स्पाइडरमैन है यहाँ। और चलो यहाँ कुछ नजर आ रहा है, चलो इसको हम खुदाई करते हैं, देखते हैं क्या है। चलो चलो खुदाई करते हैं, चलो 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 गाइस देखो, वाव। चलो इसको हम अच्छा से खुदाई करते निकलता है बाहर। चलो ये देखो गाइस देखो, एक परफेक्ट वास निकल आया है। चलो कितना प्यारा है ना परफेक्ट वास। इस परफेक्ट वास के लिए एक सब्सक्राइब कर दो और एक लाइक कर दो। और देखो ये देखो फौजी का गाड़ी, देखो कितना प्यारा फौजी कार है। चलो इसमें फौजी भी है और मशीन गन लेके बैठा हुआ है। चलो और हम देखते हैं, और देखो ये है ट्रक, देखो कितना प्यारा ट्रक है। और इस ट्रक में हम खुदाई करके कुछ सामान को रख देते हैं। चलो ये देखो मेरा हेलीकॉप्टर चलो चल रहा है, और ये शिप को हम इसमें बैठा देते हैं। चलो बैठा दिया, और देखते हैं इसमें कुछ नजर आ रहा है। चलो इसको भी हम खुदाई करते हैं। चलो चलो क्या है देखते हैं इसको। चलो और ओके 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 ओके, देखो ओ नो नो नो, चलो गिर गया है। चलो इसको हम फिर से ठीक करके, देखो कितना प्यारा है ना। चलो इसको भी हम ऐसे करके वहाँ रख देते हैं, और इसको हम यहाँ रख देते हैं। और चलो और देखते हैं। चलो ये देखो गाइस पक्षी देखो यहाँ लेटा हुआ है। चलो इस पक्षी को हम इस पेड़ का ऊपर में रख देते हैं। चलो देखो कितना प्यारा लग रहा है ना। अभी सब्सक्राइब कर दो। और यहाँ घोड़ा है और एक बकरा सो रहा है। चलो इसको भी हम सीधा कर दिया है। और देखो यहाँ पूरा आराम से सो रहा है तोता। चलो इसको जगा देते हैं। चलो तोता, वाह देखो कितना प्यारा तोता बात कर रहा है मुझसे। चलो चलो इसको भी हम इस पेड़ में रख देते हैं। चलो चलो इस पेड़ में भी इसको भी हम रख देते हैं। अभी देखो कितना प्यारा लग रहा है। सब्सक्राइब कर दो और लाइक करो। चलो यहाँ और कुछ मिल रहा है मुझे। चलो इसको देखते हैं क्या है, और देखते हैं। चलो चलो ये देखो गाइस देखो क्या है, देखो बतख है, और इसमें देखो वाह देखो 2 फिश है, मछलियाँ है देखो, और एक मछलियाँ है। चलो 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 देखो कितना प्यारा है ना। चलो ये सबको हम इसमें लोड कर देते हैं। चलो और इसको लेते हैं आगे और रख देते हैं वहाँ। चलो इसको पुल करते हैं, वो चल रहा है। चलो और देखो यहाँ देखो क्या है, बहुत सुंदर सुंदर कुतिया है। और ये देखो जीसीबी, देखो जीसीबी से हम यहाँ खुदाई करते हैं। चलो यहाँ खुदाई कर देते हैं जीसीबी से। चलो चलो वाह देखो स्पाइडरमैन निकल आया है, और इसको हम इसका ऊपर में रख देते हैं। चलो और देखते हैं, और देखो स्पाइडरमैन, देखो कितना प्यारा स्पाइडरमैन। और देखो यहाँ, चलो देखो यहाँ क्या कितना प्यारा बाइक मिला है। चलो इसको रख देते यहाँ, और चलो इसको भी देखते हैं। चलो चलो ये देखो कैमल, चलो कितना सुंदर सुंदर है ना। ये सबको हम निकाल करके आया है। और वहाँ देखो परफेक्ट बहुत प्यारा सा है। चलो इसको देखते हैं। चलो और ये है बिल्ली, देखो कितना प्यारा बिल्ली बजा रहा है बिल्ली। और देखो यह है एक गाय, और ये देखो ट्रैक्टर। चलो इसको हम लेते हैं आगे, और इसमें हम इस मरा हुआ गाय को दफन कर देते हैं। चलो इस गाय को हम, ये तो मर गया है, इसको हम यहाँ दफन कर देते हैं। चलो चलो इसको हम मिट्टी से ढाल देते हैं। चलो अभी हो गया ठीक। चलो इसको हम यहाँ रहने देते हैं। और चलो अभी ये देखो यहाँ कितना सारा, और यहाँ देखो ये क्या है देखो। चलो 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 इसको भी हम, वाह देखो कितना प्यारा है ना। चलो चलो सब्सक्राइब कर दो। और गाइस देखो यहाँ देखो पायल टैंकर है और घर। चलो आज के लिए इतना तक ही है, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर।